हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल मेडिसिन इंक्वायरी में। दोस्तों आज बात करेंगे हम बेनाडिल डी आर कफ लोजेंजेस टैबलेट के बारे में। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें और कमेंट करें, जिससे मैं आपकी किसी तरह की हेल्प कर सकूं। तो दोस्तों आज बात करेंगे हम बेनाडिल डी आर कफ लोजेंजेस टैबलेट के बारे में, कैसे इसको लिया जा सकता है, क्या इसके बेनिफिट है, क्या इसका प्राइस है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मेरे हाथ में आप देख रहे हैं बेनाडिल डी आर कफ लोजेंजेस टैबलेट, जिसका फार्मूला है डेक्सोमिथोरपिन हाइड्रोब्रोमाइड लोजेंजेस 10 mg टैबलेट। दोस्तों इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है जॉनसन एंड जॉनसन इंडिया प्राइवेट लिमिटेड। दोस्तों ये 4 टैबलेट की पैकिंग आती है। ठीक है दोस्तों, अब इसका लेने का तरीका जो है, इसको दिन में 3 बार ले सकते हैं। ठीक है, और 4 4 घंटे के बाद भी ले सकते हैं, ज़रूरत पड़े तो तब भी ले सकते हैं। तो इसका बेनिफिट की बात करें तो बेनिफिट इसका ये है कि जैसे अगर आपको सूखी खांसी आती है, बार बार खांसी छिड़ती है सूखी, या गला आपका इरिटेट करता रहता है, खरारिश होती रहती गले में, इन चीज़ों में ड्राई कफ के लिए है। ठीक है दोस्तों, इस इन प्रॉब्लम में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका बेनिफिट के आप इसका इस्तेमाल 12 घंटे के अंदर में या 24 घंटे के अंदर में 12 टैबलेट से ज़्यादा ना करें, क्योंकि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, तो आप कहाँ ब्लेसर होगा, सॉरी आपके लिए। इसलिए आप इसको लेने का तरीका है, जैसे मैंने बताया कि आप 4 4 घंटे के बाद ही ले, ज़्यादा आपको बेटर रहेगा। टेस्ट की बात करें, टेस्ट मैंने इसको खुद इसका टेस्ट किया हुआ, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है, और लोंजानजिस टैबलेट से बिल्कुल ही इसका टेस्ट जो है डिफरेंट है। और इसका जो अंदर में जो इसकी टॉफ़ी है उसका भी टेस्ट अजीब है, और इसका च्यू करने का भी तरीका बहुत ही अलग ही, आपको इसका टेस्ट बहुत ही आपको अनोखा लगेगा। ठीक है दोस्तों, और आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं, लाइक और शेयर करना ना भूलें। दोस्तों मैं आपके लिए बहुत ही मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूं, तो इसी तरह से आप मेरी इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटर नोटिफिकेशन मिलती रही आपको, और साथ ही लाइक और शेयर